अस्सलाम वालेकुम जी तमाम भाई, क्या हाल है? ठीक हैं जी। ये जनाब सुबह का सब्ज़ चारा डाला है इन्हें। ये जनाब के लिए एक बकरा मेरा चक्कर है जी। ये भी खीरा बच्चा है जी। ये जनाब अमृतसरी, ये भी तकरीबन 5 से 6 महीने का, 5 महीने का ख्याल है। ये जनाब के लिए एक मक्खी चीना, ये 2 दांत हुआ है, फ्रेश 2 दांत है जी। और जनाब ये एक राजनपुरी, ये जनाब ये चेक करें जी। ये भी सर जी 2 दांत है अभी, बस कुछ ही दिनों में ये 4 दांत हो ही जाएगा क्योंकि गैप कर गया हुआ दांतों में। ये सर जी छोटा सा सेटअप है जी।